नमस्कार दोस्तों, शिप्रा की किचन में आपका स्वागत है। तो आज की जो रेसिपी है वो है व्रत स्पेशल। अभी नवरात्रों के व्रत आने वाले हैं और साथ में लोग सोमवार का व्रत या बृहस्पति का व्रत रखते हैं। व्रत में अक्सर हम साबूदाना खाते हैं, तो साबूदाने की आप खिचड़ी बना सकते हो, उसके वड़े भी बनते हैं, पर मैं साबूदाना थोड़ा सा अलग वेरिएशन के साथ बना रही हूँ। साबूदाना अगर अच्छे से भीगा नहीं हो तो दांत में लगता है, तो बच्चे थोड़ा सा इरिटेट होते हैं। तो इसीलिए हम थोड़े से वेरिएशंस के साथ में साबूदाने के अप्पे बनाएंगे। इसके लिए मैंने आधा कप साबूदाना लिया है, साथ में मैंने लिया है 1/4 कप का बिना छिलके वाली मूंगफली, थोड़े से मखाने लिए हैं, साथ में थोड़ी धनिया मिर्ची है और 2 आलू को मैंने कद्दूकस कर लिया है। तो सबसे पहले हमें करना क्या है, हम इस साबूदाने को थोड़ा सा रोस्ट कर लेंगे। आपको इसमें कोई भी तेल या कुछ घी नहीं डालना है, सिर्फ इसको ड्राई रोस्ट करना है। आंच को मीडियम पे रखिए और इसको ड्राई रोस्ट कर लीजिए। तो ये रोस्ट हो गया है। अब हम इसको एक प्लेट में निकाल लेते हैं और थोड़ा सा ठंडा कर लेते हैं। और इसी सेम कढ़ाई में हम मूंगफली को भी रोस्ट कर लेंगे। आप चाहो तो सॉल्टेड पीनट भी यूज कर सकते हो। तो ये भी अच्छे से रोस्ट हो गई है और हम इसको भी निकाल लेते हैं। अब बारी है मखाने की। मखानों को भी हम ड्राई रोस्ट कर लेंगे। मखाने ऑप्शनल है, आप चाहो तो डालिए, चाहे तो मत डालिए। तो सबसे पहले हमें करना क्या है, हम एक ब्लेंडर का जार लेंगे। ये साबूदाने को हम ग्राइंड कर लेंगे। तो अब हमें एक कटोरा लेना है, एक कोई भी एक बाउल लेना है और उसमें हम ये साबूदाने का जो पाउडर है वो डाल लेंगे। अब हम इसी में मूंगफली को भी पीस लेंगे। मूंगफली अगर अच्छे से रोस्ट हो जाती है तो उसको पीसने में बहुत आसानी हो जाती है। देखिए 2 मिनट में ये पिस गई। अब बारी है मखानों की। ये हरी मिर्च है, इसको भी मैं इसके साथ ही ब्लेंड कर रही हूँ। अब इसमें हम इस धनिया को डाल देंगे, साथ में ही इस आलू को भी, और आप लीजिए इसमें सेंधा नमक। मसाले में इसमें कुछ खास नहीं पड़ता, बस हम इसमें ये आधा टीस्पून काली मिर्च डाल रहे हैं और आधा टीस्पून जीरा पाउडर, साथ में कश्मीरी लाल मिर्च, लगभग 1.5 चम्मच सेंधा नमक डाल देंगे। नमक आप अपने स्वाद के अनुसार डालिएगा। और अब हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो जो आलू में मॉइस्चर होता है वो सारा का सारा साबूदाने का जो पाउडर होता है वो उसको अब्सॉर्ब कर लेगा। तो आपका ऐसे एक आटा सा लग जाएगा। इसको 5 मिनट बस आप ऐसे ही ढक के छोड़िए, क्योंकि जितना भी साबूदाना फूलना होगा वो अच्छे से फूल जाएगा। तो लगभग 5 मिनट हो गया है। अब हम ये एक अप्पम मेकर लेंगे। ये अप्पम मेकर आराम से आपको बाजार में मिल जाएगा। आपको बस इसको पहले गरम कर लेना है और जब तक ये गरम हो रहा है हम छोटे छोटे इसके बॉल्स बना लेंगे। तो हाथ में लगाइए थोड़ा सा तेल और छोटे छोटे इसके बॉल्स बना लीजिए ऐसे। व्रत में अगर हम तला हुआ बहुत खाते हैं तो पेट में बहुत हेवी लगता है, और आजकल तो वैसे भी बच्चे बहुत हेल्थ कॉन्शियस हो गए हैं। तो अगर आप ऐसे वेरिएशंस उनको दीजिएगा तो वो जरूर खाएंगे। अप्पे में आपको बहुत सारा ऑयल लगाने की जरूरत नहीं होती, क्योंकि हम इसको डीप फ्राई नहीं कर रहे हैं।
तो अप्पम मेकर अच्छे से गर्म हो गया है, तो हम इसमें थोड़ा थोड़ा ऑयल ब्रश कर देंगे और इसमें हम इसको डाल देंगे। आंच को कर देंगे धीमी और इसको हम ढक के 2 से 3 मिनट पकने देंगे। 5 मिनट लगभग हो गए हैं और हम इस पे थोड़ा सा ऑयल ब्रश कर देंगे और फिर हम इसको पलटेंगे। 5 मिनट फिर से पकने देते हैं। तो 5 मिनट इधर भी हो गए हैं। एक बार हम इसको फिर से पलटते हैं। हमें इसको चारों तरफ से अच्छे से पकाना है, तो इसके साइड्स को भी आप ऐसे थोड़ा सा ट्विस्ट कर दीजिए। थोड़ा टाइम जरूर लगता है पर एक हेल्दी वर्जन तैयार हो जाता है। 2 मिनट और बस। मैंने आंच मीडियम पे कर दिया है क्योंकि अब ये अंदर से पक चुके हैं, बस हमें बाहर से इनको लाल करना है। चाहें तो एक हल्का सा ब्रश और ऑयल का दे दीजिए। तो बस अब ये बनके तैयार हो गए हैं। गैस को करते हैं बंद और इनकी प्लेटिंग कर लेते हैं। इसको आप किसी भी चटनी के साथ बना के खाइए, बहुत ही टेस्टी लगते हैं। तो कैसी लगी मेरी आज की रेसिपी कमेंट में जरूर से बताइएगा। ऐसी ही और रेसिपीज के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और मेरी वीडियोस को लाइक एंड शेयर करिए। आपके कमेंट्स मेरे लिए प्रेरणा के स्रोत हैं। तो मिलते हैं कल फिर एक और वीडियो के साथ। थैंक्स फॉर वॉचिंग।